रूस यूक्रेन युद्ध में पुतिन और जेलेंस्की के बाद अगर सबसे अधिक किसी की चर्चा हुई है तो वो है वैगनर ग्रुप और उसके चीफ प्रिगोजिन की। और आज हम वैगनर ग्रुप के हेडक्वार्टर में मौजूद हैं। जब हम वैगनर ग्रुप के हेडक्वार्टर की बात करते हैं तो आपको लगता होगा कि ये जंगल में घिरा होगा और जंगल में कोई कैंप बना होगा। आज TV9 के कैमरे पर आप वो देख रहे हैं जो कभी नहीं देखा होगा। वो इसलिए क्योंकि अभी तक वैगनर ग्रुप के जो फाइटर्स हैं उनका चेहरा किसी ने नहीं देखा, उनका नाम किसी को नहीं पता। हमेशा केवल और केवल प्रिगोजिन सामने आकर बात करते हैं। तो चलिए आज मैं और मेरे कैमरा सहयोगी अमित आपको वैगनर ग्रुप की वो चीज़ें दिखाएंगे जो अब तक दुनिया के लिए अनजान है। हम इस वक्त एक ऐसे इमारत में जा रहे हैं जो अमेरिका और यूरोप के देशों के लिए जो संगठन एक आतंकी संगठन है। कि वैगनर ग्रुप का नियम है कि वो अपने यहाँ जो काम करने वाले लोग हैं उनमें से किसी को भी उसका चेहरा जो है वो ढका रहता है, तो इसीलिए कैमरे पर उसमें से कोई भी नहीं आ रहा। और तो जैसे ही हम यहाँ आते हैं हम सिक्योरिटी चेक करते हैं, डॉक्यूमेंट्स और तमाम चीज़ें वेरीफाई होने के बाद उसके बाद फिर हम इस डेस्क पर पहुँचते हैं। और ये देखिए, ये है वैगनर ग्रुप का फ्रंट डेस्क और यहाँ पर काम करने वाले लोग भी ठीक उसी तरह से हैं जैसे कि कोई बड़ी IT कंपनी या किसी बड़े कॉरपोरेट ऑफिस में आप देखते हैं। तो इसके क्या क्या और राज हैं ये हम आपको आज दिखाने वाले हैं। कैमरामैन अमित के साथ मनीष झा, TV9 भारतवर्ष, वैगनर ग्रुप हेडक्वार्टर, सेंट पीटर्सबर्ग, रूस। इट वॉज लाइक अ सरप्राइज फॉर मी व्हेन आई सॉ दैट देयर हेडक्वार्टर, लाइक इट वॉज 24th floor बिल्डिंग, वेरी हाई क्वालिटी बिल्डिंग, लाइक आई हैव इवन नॉट सीन सच काइंड ऑफ बिल्डिंग इन न्यूयॉर्क और पेरिस। आई जस्ट जोक विथ द गाय हु वॉज कोऑर्डिनेटिंग विथ मी फॉर द वैगनर हेडक्वार्टर दैट एम आई इन Langley or am I in the, some KGB headquarter? And he was saying, no, you are in a corporate office. हालांकि मैं आपको ये भी बता दूं कि मुझे खुद इस बात का भान है कि मुझे बहुत लिमिटेड एंट्री यहाँ दी जाएगी, बहुत सारी चीज़ें नहीं दिखाई जाएगी, लेकिन जो जो मुझे दिखाया जाएगा वो सब मैं आपको बताऊंगा ताकि आपको एक अंदाज़ा लग सके कि हम कहाँ जा रहे हैं। तो मैं उस सफ़र की शुरुआत करता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि वैगनर ग्रुप का जो हेडक्वार्टर है वो दरअसल एक्चुअल में है कैसा। I think you guys are from India and a lot of bureaucracy. Serbian, Russian, it's not so easy for Serbians. I'm here around like last 1 year I'm in Russia, especially in the front line. So I was in Donbass and other places. And now this is the first time that when I'm meeting with some vendor group guys. Nice to meet you. He is defending our social media instruments and make us stronger in protecting our interests. Main purpose is collecting talented people from all over Russia to make our cyber warfare. Not only. So we'll be doing the front line, right? Okay, everybody. Like it's based on the experience of the person, of his physical condition, his age, and his intellect level. Mm. So it's very specific. Wow, I'm just asking for a part. I think for guys who are working here, it's more likely Anna. And of course, IT. So what was the reason? What was the reason for your success? The great publicity or your fighters were with the lady unique. So what was the reason? What do you think? Success for the world. Почему мы стали такими успешными на Тайване, почему мы стали так популярны? В чем причина? В том, что ты как публично себя ведем, или, может быть, солдатами на высшем месте? Ну, объясни же, это его лучше. Это по-настоящему народное движение стало, да? Да, что своя музыка, своя песня. I think the key for our success in this special was, first of all, it was our previous experience in Africa and in Syria, in the Scotland. The second, I think our commanders are very fair people who trust and protect their soldiers. That's very important. And a lot of people support us with a lot of cultural situations. They make music about Wagner, making videos, all that stuff. And it helps our soldiers and it helps soldiers to provide a lot of success. Yes, and a very meaningful moment is that
Wagner is not only a military company here for the war, you know, like Academy from UC. We're here to protect. And for example, we got a situation in Africa when we protect students from the pirates and terrorists. I want to ask about the average age group that you have. Or ages? In yeah, age group, like you guys are very critical school. It's very different, I think. Because for me, I'm around 20 years old, let's say like that. That's not six years old. I don't think that age is very important now. Any minimum age kind of criteria you have? A minimum is 18 years old. Sure. 18 years. We have to be. There's no sponsor of We don't have a sponsor group as like, army. Like what I understand with the joining Wagner group, you have to speak Russian, right? Yes. One criteria in joining Wagner group is to you have to speak Russian. The second thing that, as you mentioned, that the NACO passport is a negative criteria kind of thing. Yeah. Yeah. And then you have to be at least 20 for the private military company. You have to be 22 for Wagner Center, you have to be at least 18. So we are really speaking about, well, we would like to speak about BMC Wagner Center, as you know, it sounds like charity. If you want to talk about for example, this is the NLO, this is British Grand Ledger, and this is box. This is 84, this is USA, and this is RPG, different versions, it's all ours. What else? Also, we got a Russian version of medical bags, and I'm trying to make it better. So. You should come another day and talk with him about this. That was me. We experimented with different complication of medicine packs. And we got a grenade. This is just a project. This is all the Wagner soldiers using this stuff. No. We're just trying to make it better. It's testing. Specimens. Specimens. Testing specimens, right. Ukrainian drones. Cheap drones is a game changer for this war. TV9 भारतवर्ष की टीम को वैगनर हेडक्वार्टर में ये यूक्रेनियन ड्रोन मिला है. देखिए आप मेरे हाथ में है, बहुत ही हल्का है. मैं अपनी बाएं हाथ से इसको उठा के इस तरह से घुमा रहा हूँ. उसका एक हिस्सा है और इसका मतलब ये है कि ड्रोन ने किस तरह से इस पूरे वॉर को चेंज कर दिया. उसका एक उदाहरण आप देखिए. दीज आर योर ट्रॉफी, राइट? From war zone. Different countries, Britain. Britain. France, Pakistan, USA, Sweden, and Britain, Great Britain. All the NATO. तो वैगनर ग्रुप के इस हेडक्वार्टर में हम आपको दिखा रहे हैं ये सब. आप जो बड़े बड़े वेपन आप देख रहे हैं जो युद्ध में यूक्रेनियन सैनिकों से वैगनर ग्रुप ने हासिल किया है, यूक्रेनियन सैनिकों को मारकर या उससे छीनकर, तो वो सब यहाँ पर रखा गया. इनका भी स्टडी हो रहा है ताकि दुश्मन को समझा जा सके. तो वैगनर की सक्सेस का एक बड़ा राज ये भी है कि वो लगातार दुश्मनों के बारे में जो है वो जांचते पड़कते रहते हैं. I think the war in the Ukraine will end after countries of NATO stop supplying weapons. I think it's a big problem. They are the first private army who defeated an army of a nation. Hello guys. Агит бригада. This is Азовсталь, Мариуполь. Right. My wife, Светлана. Uh-huh. Also sitting here. Hello, ma'am. Nice to meet you. Да, объясни, что наша команда называется Агит бригада Z. Their team is called Агит бригада Z. Okay.
Those are the photos from their various trips А это вот то, что мы возим бойцам нашим. Гуманитарную помощь. По посылке от родных привозим. And they get stuff from their relatives, which is usually very, very hard to get to them, but they do. Like the fighters who are on front line, so they collect some stuff from the relatives, and then they give it to that. Good. It seems that these stuffs are made by some young kids, and then they will deliver. Yes, exactly. This is from a far away region in north of Russia, from the town of Norilsk. Сейчас я еще покажу, наверное, все. One kid is called My Hero. I wish you victory. That you will be healthy and you would come back home alive and well. I wish peace in the whole world. Anastasia, 9 years old. This is the Soviet militia, or militia, I guess we can say. And this is a modern policeman, and this is of the Soviet Union. They're both. And yeah, honor their bravery and deed. Wagner Group के हेडक्वार्टर में हम एक के बाद एक अलग फ्लोर पर जा रहे हैं अलग अलग लोकेशन पर हमें जो चीज़ें मिल रही है उससे आपको वैगनर ग्रुप को समझने में मदद मिलेगी तो ये वो जगह है जहाँ से वैगनर ग्रुप रूस के तमाम जो पुलिस डिपार्टमेंट है उनके लोगों के साथ कैसे कनेक्ट करके रखता है और साथ ही साथ फाइटर्स को किस तरह फ्रंट लाइन पर सपोर्ट पहुंचाता है तो सबसे पहले आप देखिए ये सब जो आप देख रहे हैं ये रूस के अलग अलग हिस्से से जो बच्चों ने लेटर लिखा है फाइटर्स को वो सब कलेक्ट करके अपने फाइटर्स तक पहुंचाना ये सब रिप्रेजेंट करती है कि अलग अलग लोकेशन पर कैसे ये लोग फ्रंट लाइन पर थे और इस कमरे की जो तमाम चीज़ें हैं वो आपको वैगनर ग्रुप की एक डिफरेंट आइडेंटिटी दिखाती है जो जिस वैगनर ग्रुप को आप फ्रंट लाइन पर लड़ते हुए देखते हैं जिसके चेहरे के बारे में जिसके पीछे किसका चेहरा है उसके बाद उसे आप नहीं पहचानते जिसका नाम किस कोई नहीं जानता लेकिन पीछे बैकअप टीम जो है वो कौन है वो इस वक्त पहली बार TV9 के कैमरे पर आपको दिखाई दे रहा है They were saying that we are actually trying to build a new kind of force. And if you see after Bakhmut, finally they proved that they are the first private army who defeated army of a nation. Wagner Group के हेडक्वार्टर में अब हम उस जगह पर हैं जहां जिस चीज़ ने दरअसल इस पूरे युद्ध की तस्वीर ही बदल दी जी हम बात कर रहे हैं ड्रोन वॉरफेयर की जिसके लिए एलन मस्क ने भी कहा कि इस युद्ध को ड्रोन वॉरफेयर के नाम पर जाना जाएगा तो यहाँ हम आपको दिखाते हैं कि कैसे वैगनर ग्रुप ड्रोन को लेकर रिसर्च करता है ड्रोन की एक एक टेक्नोलॉजी पे काम करता है और फिर अपने फाइटर्स को कैसे ड्रोन मुहैया कराता है और इन सब का कहना यह है कि आपके पास सैकड़ों हजारों की संख्या में ड्रोन हो तब क्या फ़ायदा अगर उसे चलाने वाला कोई ना हो तो इस वक्त आप देखिए ये वैगनर ग्रुप का हेडक्वार्टर है वैगनर ग्रुप के हेडक्वार्टर में ड्रोन की जो का जो ट्रेनिंग सेंटर है वहाँ हम इस वक्त मौजूद हैं और हम आपको दिखा रहे हैं तो अब देखिए अब मुझे ये बता रहे हैं कि कैसे ड्रोन से इनको ऑपरेट करना है और ये कैसे ऑपरेट करते हैं ये दरअसल ड्रोन स्टिमुलेटर है जिसके जरिए यहाँ पर ड्रोन को ऑपरेट करने की ट्रेनिंग दी जाती है इस पूरे लोकेशन को देखकर आपको लगेगा कि PMC वैगनर ग्रुप का एक ये ऐसा चेहरा है जो एकदम इसे कॉरपोरेटकरण देता है जो इसे हाई टेक्नोलॉजी से समृद्ध करता है और फिर इसी वजह से इस युद्ध में जहाँ दुनिया की तमाम बड़ी आर्मी डायरेक्टली या इनडायरेक्टली पार्टिसिपेट कर रही है इस युद्ध का पोस्टर वैगनर ग्रुप हो गया अब हम आपको दिखाते हैं एक छोटा सा जो ड्रोन का यहाँ प्रोटोटाइप है आप देखिए कि ड्रोन का ये प्रोटोटाइप मुझे बताया गया कि इस छोटे से ड्रोन में दो कैमरे लगे हैं
एक कैमरा आप इधर देख रहे हैं, एक इस तरफ जो नीचे की तरफ बनाएगा डायरेक्शन, एक दूसरी तरफ से ये कैमरा लगा हुआ, ये दो कैमरा है और इसके साथ में यहाँ पर एक्सप्लोसिव। तो बताया गया कि ये छोटा सा ड्रोन 5 किलो एक्सप्लोसिव लेकर जा सकता है और फिर ये किसी भी टैंक को ध्वस्त करने की स्थिति में होता है। तो सैकड़ों टैंक लेकर आप आए हैं, लेकिन ये छोटे छोटे जो ड्रोन है वो किस तरह से दुश्मन की सेना को नेस्तनाबूद कर सकता है वो हम एक साल से इस जंग में देख ही रहे हैं। और इस वक्त यहाँ पर अलग अलग तरह से काम चल रहा है, अलग अलग तरह की टेक्निक का स्टडी किया जाता है और फिर उसी हिसाब से जो अपने इनके फाइटर्स हैं, जो ड्रोन ऑपरेटर्स हैं, उन ड्रोन ऑपरेटर्स को फिर उनको ट्रेनिंग दी जाती है कि कैसे ड्रोन को ऑपरेट करना है फ्रंट लाइन पे, ताकि जो ज़रूरी जानकारी है वो भी इकट्ठा हो जाए और फिर अगर हमला करने की ज़रूरत है तो वो हमला किया जाए। तो ये सब कुछ यहाँ से बैकअप टीम सपोर्ट करती है, ताकि चाहे बाखमुत हो या कोई दूसरा फ्रंट लाइन, वहाँ पर वैगनर ग्रुप अपने दुश्मन के साथ जो लड़ाई करते समय वो टारगेट को अचीव कर सके जो टारगेट इन्हें दिया जाता है। It was a big pressure on Russian army that they have to also perform. So what I realized that after a certain period of time, if any country is going on war, they would like to hire any private military company like Wagner or anyone else. Putin's private army, streaming on world's first news OTT, News 9 Plus. Download now.